हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल ऑफ रोड यूनिवर्स पर। तो दोस्तों, जैसा कि आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा, अभी मैंने टेक्निकल केयर का एक वीडियो अपलोड किया था क्लच के ऊपर। तो जिन भाइयों ने वीडियो नहीं देखा है वो आप जाके देख सकते हैं। क्लच प्लेट का चिपकना और उसको कैसे चिपकने से बचाएं, और चिपक गई है तो कैसे हटाएं, सभी बातों की जानकारी मैंने दी थी उसमें। तो अभी हम बात करेंगे आज ट्रांसमिशन ऑयल के ऊपर, जो हमारा गियर बॉक्स में सीएल डलता है उसके ऊपर। अब ये गियर बॉक्स से थोड़ी सी मुझको आवाज़ सी आ रही थी, इसलिए मैंने ऑयल चेक करूँगा मैं इसका। कम होगा तो थोड़ा सा डाल देंगे इसमें, और क्या क्या नुकसान फ़ायदे हैं उन बातों पे थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि जो कंपनियाँ स्टिकर लगा के देती हैं कि कब हमें ट्रांसमिशन ऑयल चेंज करना चाहिए, वो मैं दिखा देता हूँ पहले आपको। जैसा कि आपको दिख रहा होगा, ट्रांसमिशन तेल को हर 1000 घंटे में बदलें। तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है किसान के लिए। तो किसान कब बदले, मेरे अनुमान, एक अनुमानित तौर के लेके चलें तो 5-7 साल जब ट्रैक्टर को हो जाए तो एक बार ज़रूर देख लेना चाहिए ट्रांसमिशन ऑयल की तरफ। क्योंकि अगर किसान का ही काम हो रहा है, अगर अब वैसे मतलब अंधाधुंध या भाड़े वाला चल रहा है काम, तो उसके लिए कोई अनुमान नहीं होता, क्योंकि उसमें कोई लिमिट नहीं होती चलने की। मैं तो किसान वाली बात बता रहा हूँ एक। तो ये जो बोल्ट है ना, ये बोल्ट दिख रहा है, यही इसका ट्रांसमिशन ऑयल का गेज है। इसको खोलते हैं और देखते हैं क्या कंडीशन निकलती है, दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों, जो भी दोस्त पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि काफ़ी सारे टेक्निकल वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं। और कुछ भाइयों की डिमांड थी, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको कि कहाँ से ट्रैक्टर का डीजल आप बढ़ा सकते हैं। तो कुछ लोग बोलते हैं कि भाई डीजल कैसे बढ़ना है, या बढ़ना है। अभी हमने तो इसका बढ़ाया हुआ नहीं है, पर हमने देखा हुआ है बढ़ाकर इसका। फ़िलहाल कंडीशन ओरिजिनल में है। और कुछ भाइयों को तो ये भी नहीं पता है कि रेस वगैरह कैसे बढ़ती है। हमारी तो रेस की कैप ही खो गई है, यहाँ से तो रेस बढ़ती है। चलो दिखाते हैं आपको फ़िलहाल ट्रांसमिशन, बने रहो वीडियो में। तो दोस्तों, बने रहे वीडियो में, देखिए लाइव में आपके सामने करके दिखा रहा हूँ। ये हमारा देखिए बोल्ट नहीं है, गेज है हमारा। क्या कंडीशन निकलती है देखते हैं लाइट में आके। तो देखिए, मेरे को तो इस पर कहीं दिख नहीं रहा है कि इसमें कहीं टच है, थोड़ा सा ब्लर मार रहा है। देखिए दोस्तों, कहीं टच ही नहीं है, बहुत हल्का सा ड्रॉप आपको नीचे दिखेगा ये। दोस्तों, कैमरे की क्या क्वालिटी है वो भी आपको बताना है इस वीडियो में, क्योंकि कैमरा पहली वीडियो में जो था उससे चेंज है ये। तो मैं कपड़े से पूछ के एक बार फिर डाल के देखता हूँ इसको, बने रहे वीडियो में। तो मैंने डाल के निकाला है, अब देखते हैं रियलिस्टिक क्या सीन बनता है। देखिए, मेरे को भी कोई नहीं दिख रहा है इस पर कि इस पर कोई ड्रॉप भी आ रहा है। अब देखिए, अभी आपको क्लियर दिख रहा होगा, ये टच ही नहीं हो रहा है। तो हमें इसमें सीयर ऑयल डालना पड़ेगा। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि मेरे को महसूस हो रहा था कि ट्रांसमिशन ऑयल कम है, थोड़ी सी गियर बॉक्स से मेरे को आवाज़ सी आ रही थी। तो अभी हम इसमें ये ट्रांसमिशन ऑयल यानी कि सीएल डालते हैं। वो जो सीएल का ग्रेड है, इसमें 68 ग्रेड का सीएल डलता है। तो किसान भाई एजेंसी से, लोकल से, जहाँ से मर्जी डाल सकते हैं। तो कोशिश करें कि बिल्कुल लोकल क्वालिटी ना डालें, थोड़ी बेहतर क्वालिटी डालें। क्योंकि एक ऑप्शन तो ये है कि आप पूरा ट्रांसमिशन ऑयल चेंज करा दें। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप उसी में अच्छा सा कोई तेल डाल दें, सर्वो का, जो भी आप, मैं कंपनी तो क्या सजेस्ट करूं, जो भी आपको ठीक लगे। अभी मैं भी फ़िलहाल इसमें सर्वो का सीएल डालने वाला हूं, 5 लीटर हम लेके आए हैं। तो डालते हैं और देखते हैं कितना डल पाएगा इसमें, कितना डलने के बाद इसका गेज लगता है आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, मैं इसके नुकसान फ़ायदे बताता हूँ। फ़ायदा तो आप सभी को पता ही है, कंपनी डाल के देती है, फ़ायदे के लिए ही है। क्योंकि जो हमारे ट्रांसमिशन का घिसाव है, उसमें आवाज़ है, इस सब चीज़ के लिए, वाइब्रेशन के लिए, इन सब चीज़ों में फ़ायदेमंद होता है कि हमारे ट्रांसमिशन में कोई घिसाव ना हो, रस्ट ना आए, जो ऑक्सीडाइजेशन, ऑक्सीकरण होती है वो ना हो, और आवाज़ कम हो। नुकसान जो फ़ायदे हैं उसी के अगेंस्ट में इसके नुकसान है। नहीं होगा तो यही सब नुकसान होंगे। ठीक है। तो दोस्तों, आप अपने अकॉर्डिंगली अपने अपने ट्रैक्टर का चेक कर सकते हैं एक लंबे टाइम के बाद, क्योंकि इतनी जल्दी ये कम नहीं होता है। पहली चीज़ तो ये कि आपका कहीं पे लीकेज होगा तब कम होगा। हालांकि हमारे ट्रैक्टर में कोई ऐसी लीकेज है ही नहीं, बट फिर भी 6-7 साल ट्रैक्टर को लगभग हो चुके हैं, 7 साल हो चुके हैं। तो भाई हो सकता है, पता नहीं किस वजह से कम हुआ है। कोई हल्का
बहुत मामूली सा ड्रॉपेज वाला अभी लीकेज बना था इसमें पीटीओ पे, वो भी हमने सही करा दिया। बाकी कोई लीकेज है नहीं, पता नहीं किस रीज़न से कम हुआ है, वो भी देखते हैं, सोचते हैं कैसे कम हुआ है और डालते हैं। तो दोस्तों लेवल से ज़्यादा इसको ना करें वरना फिर लीकेज मारेगा ही। और देखते हैं अब किस बार गेज डाल के कितना लेवल आता है इसका। ये दोस्तों मैंने डाल के फिर से मैं चेक कर रहा हूँ। अभी देखिए दोस्तों थोड़ा सा ट्रैक्टर भी तिरछा है मेरी तरफ कोई, तो गेज उस साइड, तो थोड़ा तेल इस साइड ज़्यादा होगा। और इस कंडीशन में भी देख लेते हैं क्या कंडीशन है। आजा भाई, आ गया दोस्तों। ऐसे कैमरे में दिख रहा है क्योंकि गेज भी नया है और तेल भी नया है। मैंने उंगली से देखा है इस पर, जो नीचे वाला निशान है इसके थोड़ा सा नीचे है अभी तेल, इसको टच हो गया अगर तो अभी ट्रैक्टर सीधा होगा तो सही हो जाएगा। ज़्यादा ओवर ना करें दोस्तों, ज़्यादा तेल डालने से लीकेज करेगा कहीं ना कहीं को फिर। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। और अगर किसी नॉर्मल आप जैसा फार्मिंग के लिए टेक्निकल चीज़ें की ज़रूरत है, उन चीज़ों पर मैं वीडियो बनाता हूँ, और आपको किसी ऐसी चीज़ पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों जो भाई नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और इससे पहले मैंने कई टेक्निकल वीडियोस डाल दी हैं, आप उनको देख सकते हैं। और चैनल को इसी प्रकार से प्यार बनाए रखें। धन्यवाद दोस्तों।